नमस्कार भाइयों और बहनों, आज हम आए हैं मंदसौर ज़िले में खजूरी चंद्रावत गांव करके हैं। वहाँ हमने मिल्किंग मशीन लगाई। ये गाय है 1,10,000 रुपये की गाय है और ये मिल्किंग करती है 15 से 20 लीटर लगभग मिल्किंग करती है। और ये भाई साहब को मिल्किंग करके बता रहे हैं कैसे क्या दूध निकलता है। और हमारा संकल्प है कम से कम ग्राहक को बहुत अच्छी सुविधा मिले और बहुत ही अच्छी कम रेट में मशीन लगाते हैं। हम घर जाके होम डिलीवरी भी करते हैं ग्राहक को और बहुत अच्छी तरीके से समझा कर आते हैं। और सर्विस और सेल्स दोनों ही है हमारी। और ज़्यादा जानकारी के लिए संपर्क करें कृष्णा डेयरी इक्विपमेंट जावरा।